Hello guys, this side Dushyant. Hi, this is Deepika. Welcome to our channel Indian Siblings React. tada! और आज हम करने वाले हैं बताइए। OST ऑफ फरार। इसके सिंगर भी आसिम अजहर हैं और Okay. आशिर हैं Okay. और इसमें हमजा अली अब्बासी, अहमद अली अकबर Okay. और कंपोज किया है आसिम अजहर ने और हसन अली ने। Okay. प्रोड्यूस किया है कासिम अजहर ने, कुमैल अब्बास ने। Written by लिखा है आसिम अजहर ने, आशिर ने, हसन अली ने, रामिश अली ने। हाँ, दे फैमिली ऐसा ही लग रहा है। हाँ। कोरस से Directed शाहरुख by अब्बास खान, हसनैन मेहदी, खुर्रम सनी, एहसन इकबाल, सबका नाम लेंगे हम। Directed by रोशन कुमैल अब्बास, DOP मोहम्मद आसिफ खान, डायरेक्टेड बाय सैयद वजाहत हुसैन एंड मुसद्दिक मलिक and produced by Next Level Entertainment in association with Green Entertainment. Okay. Green के आजकल ड्रामास बहुत अच्छे आ रहे हैं। बहुत ये नया अच्छे, चैनल है true. शायद। So let's start But this song. yeah, they are sending अच्छे Okay. अच्छे ड्रामास। So 3, Let's start. 2, 1. Let's start the OST. Play. ये सब सुहाई अलग that is Ali Zafar's brother, no? हाँ, I was about to say Ali Zafar They जैसे look दिखते so हैं। similar. और चलूं मैं मुसलसल मंजिल जरूरी ओ मेरे सब्र का सिला दे मुझे खोया लौटा दे मुझे कोई वजह दे मुझे जी के भी करूं मैं क्या जिंदा हूं मैं अभी थोड़ी जान बची है जाएगी कहाँ ये ना काफी सारे एक्टर्स हैं इसमें। ला जिंदगी भी किस मोड़ पे आओ फिर से मेरा दिल तोड़ने इन खामोशियों में जो ओह, रैप आ गया। ग्रीन वालों के गानों में रैप होता है। ओ, नादिया जमील भी। हाँ, दुनियापुर में भी एक रैप आता तो है। नहीं कैसा दाग छोड़ता है प्यार के रंग निकलता नहीं मैं मौत से डरता नहीं मैं सड़कें नाप नाप के यूं थक गया क्यों घर मिलता नहीं मैं कब से बिखरा हूँ अंधेरों में इन गैरों में दीवारों में दो I don't understand any सितारों में of बेकी बातें तरह तरह की यादें तेरी मुझको तड़पाती खफलत यूं बुलाती मुझको सांसें दिल की थम सी जाती हाँ कुछ समझ नहीं आती क्यों आगे जल जाती ये आंखें बस स्टोरी समझ नहीं आ रही। हाँ, नहीं। मांगी बंदा तेरे दर पे खड़ा है या तो कुछ क्लैन का वो है झगड़ा। वही दुनियापुर स्टाइल का ही है कुछ। दे मेरी मन्नत मांगी तुझसे हाँ मैं गिर जाऊं तो तू ही उसका शॉट था ये ना। तेरे सहारे हाँ, ये भी तू मुझको सवारे मदद पुलिस चोर का ही है कुछ। समझ नहीं आ रहा सेट भी कहाँ है, क्या है हिसाब किताब। डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड। शहर भी है, पॉलिटिक्स भी है, गांव भी है, गांव भी है, बहुत सारी चीजें। पहाड़ भी है। पल पल ये सोच सताए क्या खोया क्या हम पाए ये तो क्लियरली पसंद करते हैं इनको, एक गुमा जैसे ये देखते हैं। हाँ, मायूसी का समा है किस्मत जैसे खफा है राहें उलझती बेवजह बहे जो मेरे आंसू मेरे खुशियां भी थोड़ी ये रातें कैसे काटूं जाने ना कोई ओ मेरे रब तू रज़ा दे मुझे अब मेले में आ गए, मुझको समझ ही नहीं आ रहा है। गाना अच्छा है। जो गज़ारों मुझे वक्त दे करूं अदा ओ जिंदा हूं बहुत बड़ी स्टार कास्ट है यार। सांसें चंद बची हैं ये रपुंजल वाले वो फ्लिन फ्लाइन क्या नाम हो जैसे नहीं लगते। हाँ, फिल्म। फ्लिन।
हाँ वही है, फरारी नाम है किडनैप हो रहे हैं, मर रहे हैं, प्यार है, झगड़ा है, पता नहीं क्या क्या है, अब रिग्रेट है। थोड़ी जहाँ बची है जाएगी कहाँ ये ना। देखिए फरार इतवार तो हर संडे को आता है वैसे फरार। हमजा अली अब्बासी के शोज अच्छे होते हैं और अहमद अली अकबर के भी। इनका प्यारे अफजल भी बहुत सही शो था, बहुत सालों पहले देखा था मैंने। आयजा खान और उसमें शायद सोहाई अली आबरो भी होती हैं उस शो में, जहाँ वो जाते हैं, माइग्रेट करते हैं, तो ही मीट्स हर एक अलग टाउन में। मुझे थोड़ा थोड़ा याद है वो शो, बट वो बहुत सैड एंडिंग था उसका। बट इसमें मुझे लग रहा है यही है, पुलिस चोर का कुछ लग रहा है मुझे तो। पता ऐसा नहीं, पॉलिटिक्स समझ भी है, बहुत कुछ है। ये तो बिना देखे नहीं समझ आएगा, मुझे ना, ऐसा लगा। और हफ्ते में भी एक एपिसोड आता है तो काफी स्लो चलेगा, या बट पर काफी बिग लेवल का बनाया गया और बजट बट अच्छा या है। इट्स अ ह्यूज, अरे इतनी बड़ी स्टार कास्ट है भाई। प्रेडिक्टेबल लग रहा है अभी अनप्रेडिक्टेबल तक सा तो, शो हाँ। था, इट्स वेरी गुड। So please like, subscribe, comment and share this video. We'll see you tomorrow. Thank you for your time. Bye.